Okay. Good afternoon, everyone. In yesterday's lecture, we discussed about the drawbacks of the Rutherford's model of an atom. Okay. What he couldn't explain, children? Rutherford couldn't explain about the stability of the atom. Okay. Because according to Rutherford, what he said, the electrons are revolving in a circular path, okay, and according to electromagnetic theory, क्या होना चाहिए? वो electron nucleus में fall down होना चाहिए. Because if any object is said to be in a circular motion, if it is said to be accelerated, then that object radiates energy. But the drawback of the Rutherford's model of an atom later on disappear due to the atomic model proposed by the Bohr. Okay, and what Bohr said? Bohr said that only certain special orbits known as discrete orbit of electrons are allowed inside the atom. Okay, so in a particular atom, the specific orbits are only allowed, like this, the K orbit we discussed yesterday. Okay, then L orbit, okay, M orbit, and N orbit, like this. Okay, so specific orbits only allowed inside the atom. And when the electrons are revolving around the nucleus of an atom during the revolution, the electron do not radiate energy. Okay, so look at this one. While revolving in a discrete orbit, the electron do not radiate energy. So these are the postulates given by the Bohrs. All right, children. So ये दो चीजें आपको याद रखनी है. अब तक हमने four scientists के एक्सपेरिमेंट्स को स्टडी किया है. द वेरी फर्स्ट जे जे थॉमसन, द सेकेंड वन ई गोल्डस्टीन, अर्न्स्ट रदरफोर्ड एंड द लास्ट वन इज नील्स बोर. All right, student. और इन सब के जो स्टेटमेंट है किसने क्या डिस्कवर किया ये भी आपको याद रखना है, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव टाइप ऑफ क्वेश्चन में पूछा जा सकता है. Who discovered what? So children, who discovered electrons? Electrons were discovered by, yes, anyone? Thomson. Okay, electrons were discovered by Thomson. Who discovered proton, children? Who discovered proton? Goldstein. Okay, Goldstein. Who discovered nucleus, children? Nucleus of the atom. Who discovered nucleus? Nucleus was discovered by Rutherford. Rutherford. Okay. And what is the discovery by the Bohrs? Discovery by the Bohrs? The orbits, okay, the special orbits or discrete orbits, right? And he also stated that during revolving, while revolving, the electrons do not radiate energy. Okay, student, is this very much clear to you? That who discovered what? Okay. Now, children, here you can see on this page about the Bohr's model of an atom that we have discussed yesterday. Okay, so here the structure of the atom is shown, where the Bohr said the special orbits are allowed inside the atom. Okay, like K orbit, L orbit,
m orbit and n orbit that you can see. So this is the first number of the orbit as we have discussed yesterday. This one is the second, third and the fourth. Okay, and we have also calculated that how many numbers of electron that can accommodate in the particular shell. Okay, so jaise ki K shell consists of, K shell can accommodate only 2 electron, L shell can accommodate 8 electron, then M shell can accommodate 18 electrons, while last shell can accommodate 32 electrons. Like that we have discussed. Okay, so now children, okay, look at this screen children. The structure of the various atoms are shown here. The very first, in the first 20 element we know is the hydrogen. Okay, the atomic mass of the hydrogen, sorry, atomic number of the hydrogen is 1. So see how many electrons are there in the hydrogen? Only 1. Next to hydrogen, what is there? The helium. Okay, atomic number of the helium is what children? It's 2. So see how many electrons are there? 2 electrons are accommodated. So what you have to do at the very first children? Very first you have to learn the elements in the sequence. Kuch bachcho ke already learn hai. That is very good. Jinke learn nahi hai sequence mein, wo sabse pehle ye atom ke naam, unke symbols, उनके एटॉमिक नंबर ये सबसे पहले लर्न करेंगे. सो सबसे पहले आता है हाइड्रोजन, हेलियम, लिथियम, बेरिलियम, बोरॉन, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, नियॉन. ओके, दिस आर द फर्स्ट 10. देन सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, phosphorus, sulfur, chlorine, argon. This is the 18th one. Then you can add over there potassium, and at the last calcium. Okay, so potassium is the 19th one and calcium is the 20th one. Okay students, so you have to learn these elements in the same sequence as given in this table, in the same sequence, because their sequence is nothing but their atomic number. Jo ki 1 mein hai uska atomic number 1 hai, jo 2 par hai uska atomic number 2 hai, jo 3 par hai uska atomic number 3 hai. Okay student, so sabse pehle aapko ye first 20 element sequence mein लर्न करने हैं एट द वेरी फर्स्ट. ओके, अब हम रैंडमली देखेंगे कि हम दो चार एटम के स्ट्रक्चर ड्रॉ करके देखेंगे, बाकी के जो है वो आपको होमवर्क में दूंगी. सो लुक एट दिस वन चिल्ड्रन, 10th वन दैट इज नियॉन, 10th वन दैट इज नियॉन. अब हम नियॉन का एटॉमिक स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे. सो इसके लिए स्टेप समझ लो क्या क्या करना है आपको. The very first you have to write the name of the element neon. Okay, write down its atomic number. Atomic number of the neon is 10. Dhyan do, atomic number is 10. Aur atomic number matlab hi kya hota hai? Us atom ke protons, to wo bhi kitne hue? 10 hue. नंबर ऑफ प्रोटॉन्स इज इक्वल टू ही क्या होते हैं? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. तो इलेक्ट्रॉन्स भी कितने हुए बच्चों? 10 हो गए. तो एक बात आपको हमेशा याद रखनी है. क्या बात याद रखनी है? कि जिस एटम का जो एटॉमिक नंबर होता है वही उसके नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी होते हैं, वही उसके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं. ओके, ये तीन चीजें एटम की कॉमन होती है, एटॉमिक नंबर,
नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. अब अगर आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा गया कि ड्रॉ द एटॉमिक मॉडल ऑफ नियॉन, ड्रॉ द स्ट्रक्चर ऑफ नियॉन एटम, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, उसके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन फाइंड आउट करेंगे कि हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर देयर, मतलब उसका एटॉमिक नंबर आपको पता होना चाहिए. तो नियॉन का एटॉमिक नंबर अगर 10 है, इसका मतलब उसमें 10 प्रोटॉन्स और 10 इलेक्ट्रॉन है. इसके अलावा आपको और एक चीज लर्न करनी है, दैट इज द नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स. अब नियॉन के 10 ही होते हैं, नियॉन के एटॉमिक नंबर भी 10 होता है, प्रोटॉन्स भी 10 होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स भी 10 होते हैं, इवन न्यूट्रॉन्स भी 10 होते हैं. न्यूट्रॉन के केस में से सबका सेम नहीं होगा, कोई कोई एलिमेंट का सेम होता है. जैसे कि हेलियम देखो, प्रोटॉन भी 2, न्यूट्रॉन भी 2. लेकिन नीचे वाला देखो, लिथियम के प्रोटॉन 3 है तो न्यूट्रॉन 4 है. ऐसे सबके केस में नहीं होता है, कुछ कुछ एलिमेंट के केस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन तीनों के तीनों सेम होते हैं. ओके, अब आगे देखो. अब हमको नियॉन पता चल गया, उसके प्रोटॉन पता चल गए 20 है, न्यूट्रॉन पता चल गए 20 है, इलेक्ट्रॉन तो प्रोटॉन के बराबर होते हैं, मतलब वो भी, सॉरी यर 10, सॉरी चिल्ड्रन, 10 10 एंड 10. ओके, अब आगे देखो. अब एटम कैसे ड्रॉ करना, सबसे मेन, द वेरी फर्स्ट यू आर एक्सपेक्टेड टू ड्रॉ इट्स न्यूक्लियस. सबसे पहले उसका न्यूक्लियस ड्रॉ करो. अब न्यूक्लियस के अंदर क्या क्या चीजें होती है बच्चों, न्यूक्लियस के अंदर होते हैं प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, और इलेक्ट्रॉन आजू बाजू में घूमते हैं. ओके, तो हम ये देखेंगे कि नियॉन के न्यूक्लियस के अंदर कितने प्रोटॉन्स है, 10 प्रोटॉन्स है. सो वी विल राइट P प्लस 10, कितने कितने प्रोटॉन्स है, 10 प्रोटॉन्स है. N, N मतलब न्यूट्रॉन इज इक्वल टू, वो भी कितने हैं बच्चों, 10 है, वो भी कितने हैं, 10 है. तो ऐसा हो गया न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर. ओके, अब हम साइड में नियॉन का एटॉमिक नंबर लिखेंगे. नियॉन इज इक्वल टू एटॉमिक नंबर 10 होता है, मतलब उसमें 10 इलेक्ट्रॉन है. तो 10 इलेक्ट्रॉन को हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे शेल वाइज, के शेल, एल शेल, एम शेल, एन शेल. के में कितने आते हैं बच्चों, कम ऑन टेल मी फास्ट, हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स के शेल कैन अकोमोडेट, कम ऑन टेल मी फास्ट, आई एम वेटिंग चिल्ड्रेन, हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स के शेल कैन अकोमोडेट, हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स, वेरी गुड, 2 इलेक्ट्रॉन्स. ओके, सो वी विल राइट 2 हियर, वेरी गुड, वी विल राइट 2 हियर. ओके, अब देखो 10 में से 2 चले गए, कितने बच गए, 8 बच गए. अब ये जो 8 बचे हुए हैं, क्या ये 8 के 8 को हम एल शेल में रख सकते हैं, हाँ पूरे के पूरे 8 को हम एल शेल में रख सकते हैं, क्योंकि एल की कैपेसिटी 8 इलेक्ट्रॉन्स की है. ओके, तो इस एटम की एम और एन शेल एम्प्टी है, इसमें इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, इसमें एम और एन शेल में इलेक्ट्रॉन्स ही नहीं है. ओके, फिर हम क्या करेंगे, अब हम इस एटम के 2 शेल कंसिडर करेंगे, के एंड एल. अब देखो मैं एटम का स्ट्रक्चर ड्रॉ करूंगी. सबसे पहले हमने न्यूक्लियस ड्रॉ किया, न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन लिख दिए. अब हम एक शेल ड्रॉ करेंगे जो होगी के शेल. के शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है बच्चों, 2 इलेक्ट्रॉन है, तो हम 2 इलेक्ट्रॉन ड्रॉ करेंगे, इलेक्ट्रॉन 1, इलेक्ट्रॉन 2. ठीक है, हम कलर चेंज कर लेते, कोई बात नहीं, ये एक इलेक्ट्रॉन येलो वाला, ये एक इलेक्ट्रॉन. ओके, अब दूसरी शेल, दूसरी शेल कौन सी होगी, एल शेल, तो हम एल शेल ड्रॉ करेंगे. ये हो गई आपकी एल शेल. एल शेल में कितने इलेक्ट्रॉन बच्चों, 8 इलेक्ट्रॉन, तो हम 8 इलेक्ट्रॉन ड्रॉ करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8.
ठीक है, ये हो गया नियॉन का एटॉमिक स्ट्रक्चर। अब आपके जो एनसीईआरटी में दिया है बच्चों, वो कैसा है देखो। आपके एनसीईआरटी बुक में देखो न्यूक्लियस के अंदर कुछ लिखा नहीं है, न्यूक्लियस सिर्फ ऐसे एक डॉट से रिप्रेजेंट किया है, न्यूक्लियस सिर्फ एक डॉट से रिप्रेजेंट किया है। सारे एटम्स के स्ट्रक्चर्स को आप देख लो। चलो मैं इसको रफ कर देती हूँ, अब आप देख लो सारे एटम के न्यूक्लियस सिर्फ डॉट से ड्रॉ किए, सिंपल डॉट, इसका डॉट और उसके आजू बाजू में शेल्स। बट अगर आप पूरा का पूरा न्यूक्लियस ड्रॉ करते हैं बाय राइटिंग द नंबर ऑफ प्रोटॉन्स एंड बाय राइटिंग नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, तो ये और भी ज्यादा अप्रोप्रिएट होता है। और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के नंबर आपको कहाँ से मिलेंगे बच्चों? यू विल गेट दिस नंबर फ्रॉम दिस टेबल। देखो हर एक एटम के नंबर ऑफ प्रोटॉन्स दिए हैं, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स दिए हैं, ये आपको न्यूक्लियस के अंदर लिखने हैं। और ये जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दिए हैं, ये आपको शेल्स में डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। ओके, और शेल में डिस्ट्रीब्यूट कैसे करने हैं ये भी यहाँ पर दे दिया है इस टेबल में, कौन से एटम के कौन से शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है ये भी यहाँ पर दे दिया है। लेकिन आपको यहाँ पर देखने की जरूरत नहीं है, आपको रूल पता होना चाहिए कि हाउ टू ड्रॉ। ओके, और एक हम ड्रॉ करके देखेंगे प्रैक्टिस के लिए, फिर बाकी के मैं आपको होमवर्क में दे दूंगी। अब हम लेते हैं बच्चों कैल्शियम, है ना। कैल्शियम का एटॉमिक नंबर है बच्चों 20, मतलब उसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है 20 और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी है 20। तो हमको 20 इलेक्ट्रॉन को डिस्ट्रीब्यूट करना है बच्चों। तो इधर ध्यान दो कैसे ड्रॉ करेंगे, के एल एम एंड एन। साइड में मैं कैपेसिटी लिख देती हूँ, केशल की कैपेसिटी 2 इलेक्ट्रॉन की है, एल की 8 की है, एम में बैठ सकते हैं मैक्सिमम 18 इलेक्ट्रॉन्स और एन में बैठ सकते हैं मैक्सिमम 32 इलेक्ट्रॉन्स। एन में बैठ सकते हैं मैक्सिमम 32 इलेक्ट्रॉन्स। ओके, अब देखो अब ये जो कैल्शियम के बच्चा 20 इलेक्ट्रॉन से, इसको हम डिस्ट्रीब्यूट कैसे करेंगे अकॉर्डिंग टू कैपेसिटी ऑफ द शेल। देखो आउट ऑफ 20 दो चले जाएंगे आपके के शेल में, 8 चले जाएंगे आपके एल शेल में। सो कितने चले गए बच्चों? 20 में से टोटल 10 चले गए, बचे कितने? 10। और एम की कैपेसिटी देखो कितने की है, एम की कैपेसिटी है 18 इलेक्ट्रॉन्स की। तो आप बोलेंगे कि मैम बचे हुए 10 इलेक्ट्रॉन हम एम में वैसे के वैसे डाल देंगे। तो ये हो गया उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। बट बच्चों ऐसा नहीं चलेगा, हम एम शेल में 10 इलेक्ट्रॉन नहीं लिख सकते हैं जबकि उसकी कैपेसिटी 18 के है, फिर भी नहीं लिख सकते हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर एक रूल आ जाता है जिस रूल को हम बोलते हैं SPDF। बच्चों जितने भी शेल्स होते हैं ना, हर एक शेल में 4 ब्लॉक्स होते हैं। कितने ब्लॉक्स होते हैं? 4 ब्लॉक्स, S ब्लॉक, P ब्लॉक, D ब्लॉक एंड F ब्लॉक। अब ये ब्लॉक फिल करने का एक सेपरेट रूल है, वो रूल मैं आपको आज नहीं समझाऊंगी। आज इसलिए नहीं समझाऊंगी क्योंकि आज का और ये टॉपिक दोनों इतना कंफ्यूज हो जाएंगे आप लोगों को कि आप बेसिक सब भूल जाएंगे। सो इसके लिए मैं सेपरेट से लेक्चर लूंगी। अब आपको सिर्फ ये याद रखना है कि एस ब्लॉक की कैपेसिटी होती है 2 इलेक्ट्रॉन की, पी ब्लॉक की कैपेसिटी होती है 6 इलेक्ट्रॉन की, डी ब्लॉक की कैपेसिटी होती है 10 इलेक्ट्रॉन की, एफ ब्लॉक की कैपेसिटी होती है 14 इलेक्ट्रॉन की। देखो चीजें कंफ्यूजिंग होते जा रही है बच्चों। ये ब्लॉक से और ये शेल से, के एल एम एन, ये शेल से, इनकी कैपेसिटी देखो 2, 8, 18, 32 और ये ब्लॉक से, इनकी कैपेसिटी अलग है। तो ये जो SPDF वाला जो रूल है बच्चों, SPDF वाला जो रूल है
उस रूल के हिसाब से होता ये है कि एम शेल में मैक्सिमम 8 ही इलेक्ट्रॉन हम लिख सकते हैं फॉर एटलीस्ट फर्स्ट 20 इलेमेंट्स. ये जो फर्स्ट 20 इलेमेंट्स है इनके लिए एक ही बात याद रखना, के में मैक्सिमम 2, एल में मैक्सिमम 8, एम में मैक्सिमम 8 ही, जबकि उसकी कैपेसिटी 18 की है फिर भी 18 नहीं मैक्सिमम 8, और बचे हुए सब किस में चले जाते हैं, एन में चले, बचे हुए सब एन में चले जाएंगे. बस ये रूल आज के लिए आप याद रखो. एसपीडीएफ का रूल मैं सेपरेट लेक्चर में बताऊंगी आपको, क्योंकि ये बहुत कंफ्यूजिंग हो जाएगा आज के लिए. ओके, तो देखो मैंने क्या बताया, के में मैक्सिमम हमको लिखने हैं 2 इलेक्ट्रॉन, एल में मैक्सिमम लिखने हैं हमको 8 इलेक्ट्रॉन, एम में भी हमको मैक्सिमम फिलहाल के लिए एटलीस्ट फॉर फर्स्ट 20 इलेमेंट्स हमको मैक्सिमम लिखने हैं 8 ही इलेक्ट्रॉन्स, और एन जो है उसमें बचे हुए. तो हमारा ये जो 20 एटॉमिक नंबर वाला जो कैल्शियम मेटल है इसके 20 इलेक्ट्रॉन्स को अभी हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं. तो 2 के में चले गए, बचे 18, 8 चले गए आपके एल में, टोटल 10 चले गए, बचे 20 में से 10, 10 में से 8 चले जाएंगे एम शेल में, बच गए 2, 2 चले जाएंगे एन शेल में. तो कैल्शियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मतलब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन इन द शेल्स अकॉर्डिंग टू देयर कैपेसिटी आ जाता है 2 8 8 2. ऐसा नहीं होगा 2 8 10, ऐसा नहीं आता है, ये आता है 2 8 8 2. एम में हमको मैक्सिमम 2 ही इलेक्ट्रॉन्स को रखना है फॉर एटलीस्ट फर्स्ट 20 एलिमेंट्स. ओके, तो ये बहुत, अब हम और 2 एग्जाम्पल स्टडी करेंगे. जिंक ये बहुत आगे आता है बेटा, जिंक ये बहुत ही हायर एलिमेंट है, इसका भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताऊंगी, जिंक का बताऊंगी, आयन का बताऊंगी, सबका बताऊंगी. कब? एसपीडीएफ रूल पढ़ने के बाद. 2 रूल मुझे एक दिन में नहीं समझाने हैं ताकि बाकी बच्चे बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे. तो मुझे एक दिन में एक ही रूल सिखाना है, एसपीडीएफ का नंबर कल आएगा. ओके, अब देखो ये, देखो ये है आपका मेटल सिलिकॉन, यह है मेटल सिलिकॉन, इसका एटॉमिक स्ट्रक्चर कैसे आएगा देखो बच्चों. सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर है 14, क्या है 14. तो देखो के में चले जाएंगे 2, 14 में से बच गए 12, एल में चले जाएंगे 8, ठीक है. तो आप बोल सकते हैं कि बचे हुए सारे इलेक्ट्रॉन्स मैम हम एम शेल में डाल देंगे, लेकिन ऐसा चलेगा नहीं, बिकॉज एसपीडीएफ रूल के हिसाब से एम शेल में फर्स्ट 20 एलिमेंट्स के लिए एटलीस्ट हम मैक्सिमम लिख सकते हैं 8 ही इलेक्ट्रॉन, सॉरी हाँ ओके, कितने लिख सकते हैं 8 ही लिख सकते हैं, बट इसका तो सवाल ही नहीं है क्योंकि इसके ऑलरेडी कम है, इसके सिर्फ 14 है. तो के में चले जाएगा 8 और बच गए 4, वो 4 के 4 कहाँ चले जाएंगे, एम में चले जाएंगे. वरना ऐसे मत लिखते जाना, कंटिन्यू के एल एम एन 2 8 8 चलते जाएंगे, ऐसे नहीं. उसका एटॉमिक नंबर भी देखो, उसका एटॉमिक नंबर है बच्चों 14. तो 14 का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे, के में 2, एल में 8, बच गए 4, एम में चले जाएंगे 4. तो इसका एटम कैसे ड्रॉ होगा बच्चों, देखो इसका एटम सेंटर में न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में प्रोटॉन न्यूट्रॉन लिखेंगे, के शेल, एल शेल, एम शेल. ओके, के में कितने इलेक्ट्रॉन बच्चा, के में आएंगे 2, तो 2 ड्रॉ करो, 1 2, एल में 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, और 4 किस में, एम में, 1 2 3 एंड 4. इस तरीके से आपको क्या करना है, आपका आज का होमवर्क होगा कि ये जो फर्स्ट 20 एलिमेंट से actually in the table number 4.1 children only
18 elements are given. Only 18 are there. So you have to add two more. Argon ke niche add karna hai potassium, jiska symbol hai K. और ऐड करना है कैल्शियम जिसका सिंबल है Ca. अब इसका आप नोट कर लो बाकी की चीजें जो कि बुक में नहीं दी है. पोटेशियम के नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है, एटॉमिक नंबर है 19, प्रोटॉन्स है इसके 19, न्यूट्रॉन्स है इसके 20, इलेक्ट्रॉन्स भी है इसके 19, क्योंकि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन सेम होते हैं. ये बुक में दिया नहीं इसलिए बता रही हूँ, ये नोट कर लो. वैसे कैल्शियम को ऐड करना है आपको लास्ट में. कैल्शियम का एटॉमिक नंबर है 20, तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स आ गए 20, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स भी इसके आते हैं 20, और इलेक्ट्रॉन्स भी इसके आते हैं 20 ही. इसका सब 20-20 है, 20-20, ओके. और पोटेशियम का सिर्फ न्यूट्रॉन 20 है, बाकी सब 19 है. सो आपको इन दोनों के भी स्ट्रक्चर ऐड करने हैं जो आपके एनसीईआरटी में नहीं दिए हुए हैं. ओके स्टूडेंट, सो दिस इज योर टुडेज होमवर्क. यू हैव टू ड्रॉ 20 एटॉमिक स्ट्रक्चर्स इन योर नोटबुक अलोंग विद न्यूक्लियस. पूरा ड्रॉ करना है विद राइटिंग नंबर ऑफ द प्रोटॉन्स and number of neutrons, and for this follow table number 4.1. okay student, now look at this word children. What is this? Valency. Okay, valency. So what is valency children? This word we have already discussed in chapter 3. Valency. Valency means combining capacity. Valency means combining capacity of an element. Element की combining capacity जो होती है उसको हम क्या बोलते हैं? Valency बोलते हैं. मतलब क्या? मतलब कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं कोई भी एटम के आउटर मोस्ट शेल में. आउटर मोस्ट शेल मतलब क्या बच्चों? सबसे बाहर वाली शेल, उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं वो उसकी क्या हो जाती है? वैलेंसी. बट यहाँ पर भी कुछ एक्सेप्शन है. अब जैसे कि देखो, फॉर एग्जांपल मैंने ले लिया सोडियम बच्चा. ये बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, ध्यान देंगे सारे बच्चे. समझो मैंने ले लिया सोडियम. सोडियम का एटॉमिक नंबर है 11. ध्यान दो बच्चों, बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है और बहुत इजी कॉन्सेप्ट है. सोडियम का एटॉमिक नंबर है 11, मतलब उसके इलेक्ट्रॉन 11. अब ये 11 को मैं डिस्ट्रीब्यूट कैसे करूंगी? K2 L8 M1. तो इसकी आउटर मोस्ट शेल कौन सी हुई बच्चों? M शेल. ये उसकी आउटर मोस्ट शेल हुई. M शेल ये उसकी आउटर मोस्ट शेल हुई. तो एम शेल में जितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे ना, वो उस सोडियम की क्या हो जाएगी? वैलेंसी हो जाएगी. सोडियम के लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है तो उसकी वैलेंसी 1. जिसके आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं उसकी वैलेंसी 2 होती है. जिसके आउटर मोस्ट शेल में 3 इलेक्ट्रॉन होते हैं उसकी भी वैलेंसी 3 होती है. जिसके आउटर मोस्ट शेल में 4 इलेक्ट्रॉन होते हैं बच्चों, उसकी वैलेंसी 4 होती है. बट जिनके आउटर मोस्ट शेल में 5 या 6 या 7 या 8 इलेक्ट्रॉन होते हैं, उनके लिए रूल अलग है. उनके लिए रूल अलग है. अब ये रूल क्यों अलग है? और जिनके आउटर मोस्ट शेल में 1, 2, 3, 4 होते हैं, उनकी वैलेंसी 1, 2, 3, 4 ही आती है. बट जिनके 5, 6, 7, 8 है, उनकी 3, 2, 1, 0 ऐसी क्यों आती है? What is the reason? उसके लिए क्या केमिकल प्रॉपर्टी है? That we will discuss in tomorrow's lecture. क्योंकि इसके लिए मुझे आपको सबसे पहले इलेक्ट्रॉन लॉस, इलेक्ट्रॉन गेन क्या होता है ये पढ़ाना पड़ेगा, तब जाके हमारा ये कॉन्सेप्ट
क्लियर होगा. सो आज के दिन हमने सिर्फ एक ही चीज सीखी है कि हाउ टू ड्रॉ स्ट्रक्चर ऑफ द आइटम. सेकेंड चीज हमने सीखी है वैलेंसी, वो भी हाफ कॉन्सेप्ट क्लियर किया है, सिर्फ डेफिनेशन कि कंबाइनिंग कैपेसिटी ऑफ द एलिमेंट इज कॉल्ड वैलेंसी एंड इफ द आइटम हैव 1, 2, 3 and 4 इलेक्ट्रॉन इन देयर आउटर मोस्ट शेल, मतलब लास्ट शेल में इतने इलेक्ट्रॉन्स अगर होते हैं तो उनकी वैलेंसी सेम होती है. अगर आउटर मोस्ट शेल में 1 इलेक्ट्रॉन है तो वैलेंसी 1, 2 इलेक्ट्रॉन है तो वैलेंसी 2, 3 लास्ट शेल में इलेक्ट्रॉन है तो वैलेंसी 3, लास्ट शेल में अगर 4 इलेक्ट्रॉन है तो वैलेंसी 4. इतना ही सीखा है. बाकी का जो रूल है लूजिंग एंड गेनिंग एंड अकॉर्डिंगली वैलेंसी, वैलेंसी के टाइप्स भी होते हैं, इलेक्ट्रोवैलेंसी, कोवैलेंसी, वो सब हम पढ़ेंगे कल के लेक्चर में. बस वो एक टॉपिक रहेगा आपका बच्चों, उसके बाद है ना, उसके बाद एक कॉन्सेप्ट रहेगा ऑक्टेट वाला कि ऑक्टेट क्या होता है ये हम पढ़ेंगे. उसके बाद लास्ट के दो कॉन्सेप्ट रहेंगे एटॉमिक नंबर और मास नंबर, ये ऑलरेडी हम थर्ड चैप्टर में पढ़ चुके हैं बट एक बार वापस पढ़ेंगे. और ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आइसोटोप्स, डिफरेंसेस के फॉर्म में पढ़ना है आइसोटोप्स एंड आइसोबार. बस ये हो गया कि न्यूमेरिकल है, फिर हमारा केमिस्ट्री का पोर्शन खत्म हो जाएगा. सो स्मॉल स्मॉल टॉपिक्स बाकी है, एकदम डेफिनेशन और एग्जाम्पल, डेफिनेशन एग्जाम्पल, ऐसे हमारे स्मॉल स्मॉल टॉपिक्स बाकी है आइसोटोप आइसोबार, एटॉमिक मास एटॉमिक नंबर, ऑक्टेट एंड टाइप्स ऑफ द वैलेंसी एंड लूजिंग एंड गेनिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन. एकदम इजी इजी शॉर्ट शॉर्ट टॉपिक से एक दिन में खत्म हो जाएंगे, उसके नेक्स्ट डे में हमारे न्यूमेरिकल भी हम खत्म कर देंगे. दो दिन में चैप्टर हम फिनिश कर देंगे. बट कल आपका होगा फिजिक्स, है ना, कल आपका होगा फिजिक्स. सो अभी